ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट ऑफिसर ऑफ एस एन पटेल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड रिसर्च सेंटर वेलकम यू ऑल इन बिहाफ ऑफ अवर इंस्टीट्यूट. अवर इंस्टीट्यूट ऑर्गेनाइज सच टेक्निकल इवेंट कंसिस्टेंटली फॉर स्टूडेंट्स टू गेन Today, training and placement institute is organized this webinar to boost their confidence and make them aware about the training and recruitment process in various sectors. We are here to welcome Mr. Udat sir, who is one of the leading personality in this training, placement and such type of sector associating with different field. But before giving a such introduction, I would like to request Dr. Meeral Thakkar ma'am, department head, to share few words about department. Meeral ma'am. Good afternoon to all who has joined the webinar today. Greetings from my side. So, Chemical Engineering Department has started in the year 2014. In this 7 years of our academic journey, department has achieved many academic goals. Department has developed the state-of-the-art laboratories with the help of well-qualified faculty members. Along with this, Chemical Engineering Department is recognized as Schedule 1 Environmental Auditor by Gujarat Pollution Control Board, having NABL accredited laboratory. So we are having a very good result in terms of academic as well. We are affiliated to GTU and department has started in 2014. With the help of PhD and postdoctorate faculties, we have developed R&D cell in Chemical Engineering Department and students are doing a very good project into that. And they have received a good prize amount from Gujarat Senior Production Center as well. So this is all about Chemical Engineering Department. And I would like to congratulate TNP cell for organizing this kind of event for the betterment of students. Thank you so much. Thank you so much, Meeral ma'am. Now I would like to request TNP member of Chemical Department, Professor Vishal Saha sir, to introduce our speaker and then start the session. Sir, kindly. Thank you, madam. Thank you, madam, for giving me opportunity to share details of experts. Good afternoon, sir. I heartily welcome Mr. Dudar sir. He is a head of business in various reputed organizations and firms, having vast experience in training and placement sector of different fields. So I will request sir to kindly introduce yourself to our audience so they can get the idea about the legendary person like you, sir. Thank you. Welcome, sir. Okay. Thank you, S.N. Patel College staff and respected trustees for giving me this opportunity to give some valuable guidance to the aspirant engineers. First of all, to engineering field, hai, to why should they want to go for banking sector? This is my first question. Okay. So, banking sector mein kyun jana hai? Or there are various type of banks available in the market. PSU बैंक है, पब्लिक सेक्टर इनकी जैसे कि गवर्नमेंट बैंक बोल सकते हैं, उसके सामने को दूसरा फेज है जो प्राइवेट सेक्टर बैंक है. ठीक है, तो हमें कहाँ पे जाना चाहिए, क्यों एज ए इंजीनियर हमें क्यों इस फील्ड में जाना चाहिए? तो एक माइंडसेट पहले क्लियर होना चाहिए कि वेदर वी वॉन्ट टू बिल्ड अवर करियर इन टेक्निकल फील्ड, जो हमारा बैकग्राउंड है, जो हमने केमिकल इंजीनियरिंग किया है उसमें हमें करना है, या फिर हमें कुछ अलग सोच के साथ अलग बैंकिंग सेक्टर, क्योंकि बैंकिंग इन फाइनेंस आज के दिन में इंडिया में सेकेंड स्टेज पे है, गिविंग जनरेटिंग द अपॉर्चुनिटी फॉर द यंगस्टर. ओके, सो दिस इज अ वेल डिमांड सेक्टर वेयर यंग ग्रेजुएट कैन बिल्ड देयर कैरियर एंड दिस इज वन ऑफ द बेस्ट कैरियर ऑप्शन अवेलेबल टुडे सेरा. अभी इंजीनियरिंग करने के बाद क्यों जाना चाहिए, क्योंकि इंजीनियरिंग करने बेसिकली आई एम ऑल्सो इंजीनियर. आई हैव डन माई ग्रेजुएशन इन 1998 फ्रॉम एल डी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग. आई एम अ मैकेनिकल इंजीनियर. मैंने 2006 तक तो एज अ प्रोजेक्ट हेड काम किया था. देन आई हैव लेफ्ट दिस टेक्निकल जॉब फुल्ली एंड आई हैव स्टार्टेड माई एजुकेशनल एकेडमी. एंड 2012 आई बिकम द स्किल इंडिया पार्टनर फॉर द वेरियस टाइप ऑफ गवर्नमेंट ट्रेनिंग.
Okay, and I am the Skill India partner, Skill Development partner for the Surat district. So I come in terms with various graduates, and they are asking why we should have to go for the banking sector as a career. Okay, as you know, there are lots of engineering colleges in Gujarat. Okay, and the number of jobs generated for the fresh graduate is very less. So apart from doing a technical job, we have to look after the plant B also. If we want to get any good job in our own field, then we have to start our career in other field also. Because if there is a no plant B, then we are wasting our valuable time after the graduation. So here comes the banking and finance sector. If you wish to go for the PSU bank, then there is a, I think in morning session, there will be some discussion about the how to get the bank in government bank job. So in government bank, if you wish to appear for this job, and then you have to clear the ABPS examination, which is normally held twice in a year. Okay, so every candidate ko government job ke liye apply karna padta hai. Saal mein do baar exam hoti hai government job ke liye. Agar us exam aap prelim clear karte ho, to fir aapko mains ke liye liya jata hai, mains exam ke liye. Agar mains clear karte ho, to fir interview, personal interview ke liye jate hai. देन आफ्टर आपका सिलेक्शन PSU बैंक के लिए होता है. नो डाउट गवर्नमेंट जॉब का बहुत क्रेज है मार्केट में और होना भी चाहिए, बिकॉज वहां पे इतना फैसिलिटीज है, इतना पे स्केल है, रिलायबिलिटी है, सिक्योरिटी है, सेफ्टी है. बट आजकल गवर्नमेंट बैंक्स में इतनी सारी वैकेंसी जनरेट नहीं हो रही है, और गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट भी सब बैंकों का मर्ज कर रही है. आप आगे जाके देखो तो पूरे इंडिया में अगले दो साल में सिर्फ चार ही PSU बैंक रहेगी, बाकी सब अंदर अंदर मर्ज हो जाएगी. तो बैंकिंग सेक्टर में और कैसे जा सकते हैं, तो उसके लिए एक और ऑप्शन है कि जहां पे प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है. प्राइवेट सेक्टर बैंक्स आल्सो नेशनलाइज्ड बैंक है, दे डू हैव अबाउट 2000 टू 5000 ब्रांचेस अराउंड द इंडिया. तो क्या हम उसमें अपना करियर नहीं बना सकते? देखो प्राइवेट सेक्टर बैंक भी अगर आप उसमें ऑन रोल जॉब आपकी लगती है तो वही बेनिफिट मिलते हैं जो गवर्नमेंट बैंक देती है. ठीक है, तो प्राइवेट सेक्टर बैंक में करियर बनाना है तो हमें क्या करना है? देखो प्राइवेट सेक्टर बैंक एक खुद अपनी एक ब्रांड लेके चलती है. ठीक है, उसमें नो डाउट दे वर्क अंडर द RBI नॉर्म्स. तो अगर आपको प्राइवेट सेक्टर बैंक में अपना जॉब या अपना करियर बनाना है तो थोड़ा उसमें कोई ऐसा एग्जाम से ऐसा कुछ नहीं होता है. उसका रिक्रूटमेंट प्रोसीजर एकदम सिंपल होता है, लेकिन थोड़ा क्वालिटी वाला होता है. कैसे होता है? प्राइवेट सेक्टर बैंक में रिक्रूटमेंट के लिए नॉर्मली एलिजिबिलिटी क्या है, तो फर्स्ट तो यही है कि आपका 12th और ग्रेजुएशन में मोर देन 50% होने चाहिए. ठीक है, आपका एजुकेशनल गैप कोई भी एक साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए 10th और 12th और ग्रेजुएशन के बीच. ठीक है, 10+2+3 और 10+2+4 का पैटर्न अलाउड किया जाता है प्राइवेट बैंक्स में. आपकी एज जो होती है वो 21 से लेके 21-27 सारी आपकी एलिजिबिलिटी बैठती है, तो आप प्राइवेट सेक्टर बैंक के लिए एलिजिबल हो जाते हैं. तो और कैसे रिक्रूटमेंट करता है प्राइवेट बैंक? देखो प्राइवेट बैंक में इंडिया में आप कोई भी स्टेट देखो, कोई भी टाउन देखो, कोई भी सिटी देखो, हर एक जगह पे प्राइवेट सेक्टर बैंक का अपना ब्रांचेस है. तो रिक्रूटमेंट सब जगह पे होती है, लेकिन वो कभी मार्केट में नहीं आती, वो कभी सोशल मीडिया में या न्यूज़पेपर में कभी रिलीज नहीं करते. हाँ, सेल्स टाइप की अगर जॉब है जो मार्केट फील्ड सेल्स फील्ड का वर्क है या सेल्स का प्योर जॉब है, तो ऐसी जॉब के लिए वो कॉलेज कैंपस करते हैं, वहां से फ्रेश ग्रेजुएट को उठा के सेल्स का काम कराते हैं. लेकिन अगर ब्रांच बैंकिंग, रिटेल ब्रांच बैंकिंग या बैक ऑफिस ऑपरेशन टाइप का जो बैंक में करवाना है या बैंक को उसी टाइप का स्टाफ चाहिए, want go for the simply ऐसे recruitment वो assessment partner के through ही करती है या फिर reference के through करती है. तो अभी question ये आता है कि private bank में अगर मुझे अपना career बनाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? How will I get this private sector bank job? तो first requirement private sector bank के लिए होता है वो है आपका communication skill. अगर आपको bank में private bank में काम करना है तो आपको at least मिनिमम 3 लैंग्वेज का अच्छा कैपेबिलिटी होना चाहिए. आपकी एक लोकल लैंग्वेज होनी चाहिए, दूसरी आपकी नेशनल लैंग्वेज और तीसरी है बिजनेस लैंग्वेज.
अगर एक तीन लैंग्वेज का आपका अच्छा कैपेबिलिटी है तो आपने फर्स्ट लेवल आप क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। सेकेंड लेवल पे होता है डोमेन। अभी आप इंजीनियर हैं तो बैंक डोमेन आपका नॉलेज हो सकता है नहीं, ये एक डाउट का बात है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर बैंक इंसिस्ट करती है कि कोई भी कैंडिडेट अगर मैं रिटेल ब्रांच बैंकिंग के लिए ले रहा हूँ तो ही और शी शुड हैव एटलीस्ट गुड क्वालिटी ऑफ डोमेन नॉलेज। अभी डोमेन नॉलेज में क्या आता है, सो डोमेन नॉलेज में थियोरटिकल नॉलेज उसको नहीं चाहिए। प्राइवेट बैंक इंसिस्ट करती है कि जो बैंक में डे टू डे वर्क हो रहा है रेगुलरली उस वर्क का नॉलेज होना चाहिए कैंडिडेट के पास, ठीक है। तो ये सेकेंड क्वेश्चन आता है कि डोमेन नॉलेज आपका कितना अच्छा है, और लास्ट में आता है एटीट्यूड। प्राइवेट बैंक यही चाहती है कि कोई भी कैंडिडेट अगर मेरे यहाँ इंटरव्यू में आता है तो हम उसको एटीट्यूड के वाइज हम चेक करेंगे, उसका पर्सनालिटी कैसा है, उसका लैंग्वेज की कैसा है, उसका स्ट्रेस मैनेजमेंट, इमोशनल इंटेलिजेंस, लीडरशिप क्वालिटी, इंटरपर्सनल स्किल, फाइनेंस मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट, ये सब वो एटीट्यूड में देखते हैं, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर बैंक एक ब्रांड है, वो प्राइवेट वर्क करके ही अपने मतलब जो कस्टमर है उसको मैनेज करती है। तो स्टाफ भी ऐसा वो इंसिस्ट करती है कि मेरा स्टाफ ऐसा होना चाहिए कि कस्टमर को एनीहाउ वो हैंडल कर पाए। तो अगर ये बेसिक तीन क्वालिटी आप में आ गई, कम्युनिकेशन स्किल, बेसिक डोमेन नॉलेज ऑफ बैंकिंग इंडस्ट्री एंड आपका एटीट्यूड, अगर ये तीन चीज सही है तो प्राइवेट सेक्टर बैंक में सिर्फ एक इंटरव्यू ही होता है और उसी इंटरव्यू के बेस पे वो आपको सिलेक्ट करते हैं। ऑलमोस्ट कोई प्राइवेट सेक्टर बैंक, हार्डली शायद एक्सिस बैंक और HDFC जो है, जो सिलेक्शन होने के बाद एक रिटर्न टेस्ट लेती है, बाकी कोई बैंक रिटर्न टेस्ट भी नहीं लेती, सिर्फ एक इंटरव्यू करती है। अगर ज्यादा जरूरत लगा तो सेकेंड राउंड ऑफ इंटरव्यू, एंड अगर दोनों सही हो गए हैं तो फिर आपको 1 or 2 days में सीधा ऑफर लेटर मिल जाता है। अभी सवाल यह आता है कि गवर्नमेंट बैंक का ऑफर लेटर और प्राइवेट बैंक में फर्क क्या होता है। तो अगर आप ऑन रोल पे है गवर्नमेंट में या प्राइवेट में, तो आप RBI के अंडर बैंकर बनते हैं, ठीक है, क्योंकि सभी बैंक RBI के अंडर काम करती है। तो नो डाउट गवर्नमेंट में पेमेंट पे स्केल थोड़ा हाई होता है, 2 से 5 हजार रुपया आपका सैलरी स्टार्टिंग हाई हो सकता है, जबकि प्राइवेट बैंक में जो सैलरी रेंज होता है वो 15,000 से लेके 15,000 से लेके 30,000 की रेंज का हो सकता है, तो सैलरी तो ऑलमोस्ट सेम है। दूसरे क्या बेनिफिट है बैंक में, तो बैंकिंग के लिए जाएंगे तो अगर आप RBI के अंडर में है तो बैंक जॉब का क्या सबसे फायदा, आजकल यंगस्टर बैंक जॉब के पीछे क्यों क्रेजी है। लॉकडाउन से पहले ऐसा था कि ऑलमोस्ट 70% कैंडिडेट का एक विश था कि उसको बैंक जॉब करना, ठीक है, लेकिन लॉकडाउन के बाद अभी वो रेशियो है वो 85% हो गया। तो प्राइवेट बैंक या कोई भी गवर्नमेंट बैंक या कोई भी बैंक का RBI के अंडर आपका रोल है, आप RBI के अंडर बैंकर है, तो क्या क्या बेनिफिट्स बैंक देती है, क्योंकि ये बेनिफिट्स के बेस पे ही लोग अपनी कैरियर डिसाइड करते हैं। सबसे पहला बैंक बैंक जॉब का बेनिफिट क्या है कि आपका अगर ऑन रोल है तो आपका PF डिडक्शन स्टार्ट हो जाता है फर्स्ट मंथ ऑनवर्ड, ठीक है, तो आपका एक सेविंग स्टार्ट हो जाता है। नॉर्मली 2500 रुपया तो पर मंथ दो स्टार्ट होता है, 2500 का सेविंग पर मंथ स्टार्ट होता है, तो PF एक अच्छी बात है कि आपकी सेविंग पहले दिन से मतलब 21 साल की एज में आप स्टार्ट कर रहे हो। दूसरा आता है अगर आप 4 साल या 5 साल उसी इंडस्ट्री में निकाले हैं तो आपको ग्रेजुएटी मिलना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, तो ग्रेजुएटी नॉर्मली आपका बेसिक सैलरी का 4.5% होता है, जबकि PF 12% होता है। तो ये दो सेविंग ऐसी है कि आपको इनिशियली नहीं दिखेंगे, लेकिन जब ये कोरोना लाइक पेंडेमिक सिचुएशन आता है, जब सारा बिजनेस सारी जॉब बंद होती, तब अगर आपकी ऐसी कोई सेविंग है जो आप अनटच है, क्योंकि अगर हमें किसी कोई अगर हमारा कोई फिक्स सैलरी है, हमें कोई बोलेगा कि आप सेविंग करो 2000-5000 इसमें डालो, तो हम नहीं कर पाते, हमारा खर्चा हो जाता है, लेकिन अगर पहले से डेडक होके आता है तो फिर हम मैनेज करते हैं, ठीक है। सो ये PF वाला एक बहुत अच्छा है जो हमारे लिए फोर्सफुली सेविंग का काम करती है। वैसे ही ग्रेजुएटी आ गई। सेकेंड थिंग बैंक जॉब जैसे जैसे आप करते जाते हैं 2 साल 5 साल 7 साल तो आपका एक सैलरी का रेंज बढ़ता रहता है, तो आप टैक्स के स्लैब में आ जाते हैं। अगर आप टैक्स के स्लैब में आ गए तो आपको फोर्सफुली टैक्स बचाने के लिए भी सेविंग करना पड़ता है, क्योंकि ये व्हाइट कॉलर जॉब है तो पूरा आपका व्हाइट का इनकम आ रहा है।
तो वहां से तीसरी सेविंग स्टार्ट हो रही है, अब अपना टैक्स बचाने के लिए भी सेविंग करते हैं। तो ये तो हुई सेविंग की बात, जो आपका फ्यूचर के लिए सिक्योरिटी जनरेट कर सकती है। उससे आप आगे जाओ तो बैंक जो अगर पेरोल पे है तो बैंक कोई भी पेयर आपका अपने स्टाफ के लिए अपना एक मेडिक्लेम करती है, जो 2.5 लाख से लेकर 4.5 लाख तक का मेडिक्लेम पॉलिसी वो स्टाफ के लिए निकालती है, जिसमें वो स्टाफ प्लस उसका 3 डिपेंडेंट मम्मी पापा भाई बहन कोई भी 3 लोगों को इंक्लूड कर सकता है। तो अगर आप बैंक जॉब है तो आपको घर से अलग से मेडिक्लेम लेने की जरूरत नहीं है, जो बैंक लिया है उसमें आप पूरा फैमिली इंक्लूड हो सकता है। और आगे जाओ आपके लिए वो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी भी निकालती है जो 25 लाख से 45 लाख की वैल्यू करती है। ठीक है, तो उसका क्या फायदा है कि अगर फ्यूचर में हमारे साथ कुछ हो जाता है, आप घर पे हो या ऑफिस पे हो कहीं पे भी, लेकिन अगर ऑन रोड जॉब आपका है, अगर आपको कुछ होता है तो वो इंश्योरेंस का पैसा आपकी फैमिली को मिलता है। अभी कोई कंपनी या ऐसी छोटी मोटी जॉब मार्केट में नहीं है, मार्केट में है जो इतना नहीं करती अपने स्टाफ के लिए। मेडिक्लेम बहुत कम लोग देते हैं, इंश्योरेंस पॉलिसी भी बहुत कम लोग निकालते हैं, तो ये बड़े दोनों बिग एडवांटेज है। और आगे बैंक जॉब में क्या फायदा है तो बोले हॉलीडेज, एवरी सेकेंड एंड फोर्थ सैटरडे छुट्टियां होती है, एवरी संडे छुट्टी रहती है, हर एक गवर्नमेंट हॉलीडे पे छुट्टी रहती है। और आगे जाओ तो 40 जितनी तो लीव देती है, 140 जितनी तो लीव देती है, पेड लीव होती है जो आप पर्सनल यूज के लिए खर्च कर सकते हैं। अगर फीमेल कैंडिडेट है और वो ऑन रोल बैंकर है तो उसको मैटरनिटी लीव भी मिलती है 6 महीने से लेकर 8 महीने। तो आजकल जहां पे एक्सप्लोटेशन का जमाना चल रहा है, लोग सोचने का काम कर रहे हैं वहां पे, है ना, तो इस टाइम पे अगर बैंक जॉब है तो आप सोशली भी कनेक्ट कर सकते, कनेक्ट रह सकते हो, अपनी फैमिली को टाइम दे सकते हैं, और साथ में अर्निंग भी मिल रहा है, सेविंग भी हो रही है, एक स्टेटस भी बन रहा है। और आप आगे जाओ तो लोन्स, हर एक कैंडिडेट को जैसे ही वो जो लोन जॉब पे लगेगा, ठीक है, तो जॉब पे 1-2 साल काम करेगा तो उसके बाद उसको लोन्स की रिक्वायरमेंट भी आती है। ठीक है, तो लोन में क्या फायदा होता है, बैंकर्स के लिए एक स्पेशल रेट सभी बैंक अपने लिए रखती है। तो क्या रेट होता है, अगर आप हाउसिंग लोन, आप नॉर्मल कोई कैंडिडेट, नॉर्मल कर्मचारी या नॉर्मल कोई कैंडिडेट या नॉर्मल कस्टमर हाउसिंग लोन लेने जाता है तो 7-10% का इंटरेस्ट बैंक लगाती है एनुअली। ठीक है, और बहुत सारी आपकी बैकग्राउंड चेक करती है कि क्या आपका बिजनेस कैसा है, आपका टर्नओवर क्या था या सैलरी कैसा है, वो सब चेक करके हाउसिंग लोन क्लियर करती है। जबकि एज अ बैंकर अगर आपने 2-3 साल बैंक में निकाले, आपको हाउसिंग लोन की रिक्वायरमेंट है तो आपके लिए स्पेशल रेट 2.5% से लेकर 4-3.5% का ही रेट होता है, जो कोई मार्केट में नहीं होता है। ठीक है, तो ये बैंक का सबसे बड़ा बेनिफिट अपने स्टाफ के लिए होता है। और लोन में जाए तो पर्सनल लोन, जैसे 2-3 साल काम किया एज अ फ्रेश इंजीनियर, शादी का टाइम आ गया, ठीक है ना, तो पापा को 5-10 लाख आपको लोन लेके देना है कि लोग पापा ये खर्च करने के लिए शादी के लिए। तो पर्सनल लोन तो बैंक नॉर्मली जल्दी से देती नहीं है, अगर देने जाए तो क्या चेक करती है कि आपका 3 साल का रिटर्न सही है कि नहीं, आपका सैलरी का कैसा है और कितना है और कैसे आ रहा है, ठीक है, आपका सिविल रिकॉर्ड क्लियर है कि नहीं, एक साल का बैंकिंग स्टेटमेंट आपका सही है कि नहीं, अगर ये सब कुछ सही बैठ रहा है तब जाके बैंक रेडी होती है वी विल क्लियर योर पर्सनल लोन। लेकिन फिर भी वो इंटरेस्ट कितना चार्ज करती है, 12-18% इन एनुअली, ठीक है, 1% ले 1.5% पर मंथ चार्ज करती है पर्सनल लोन। जबकि अगर आप बैंकर है, आपको पर्सनल लोन का रिक्वायरमेंट है, तो आपका जो फाइनेंस रिकॉर्ड है, आपका सैलरी है, आपका जो भी है, वो तो पूरा बैंक के पास ही, क्योंकि बैंक ही सैलरी कर रही है आपको। ठीक है, तो ऐसे केस में अगर आपको पर्सनल लोन की रिक्वायरमेंट है तो चार्जेस जो होता है हार्डली 3.5-4% का देती है पर्सनल, जबकि रेगुलर कस्टमर के लिए 12-18% होता है। व्हीकल लोन, कार आपको लेनी, क्योंकि थोड़ा बहुत हमारा सेट होता है तो फिर हम हर एक फैमिली चाहती है कि हमारे घर में छोटी कार हो। अगर कार लोन आज के दिन में सबके लिए जरूरी है, कार लोन कैसे होती है तो बोले अगर आपको कार लेनी है, मैं एज अ कस्टमर वहां पे गया तो मुझे 70% फाइनेंस मिलता है, मेरी कार की वैल्यू 10 लाख है तो मुझे 7 लाख का लोन मिलेगा। ठीक है, इंटरेस्ट रेट 9-14% हम चार्ज बैंक नॉर्मली करती है। जबकि एज अ बैंकर अगर आपको कार लेनी है तो आपका रिकॉर्ड तो पूरा बैंक के पास है, आप जितने का कोटेशन रखते हो ऑलमोस्ट 90% या 100% फाइनेंस बैंक कर देती है।
और इंटरेस्ट रेट भी 4% तक ही होता है। तो इतना सारा बेनिफिट बैंक अपने स्टाफ के लिए रखती है। और क्या बेनिफिट है बैंक जॉब के? तो बोले स्टेटस है, सिक्योरिटी है, सेफ्टी है और एक रिस्पेक्टफुल भी जॉब भी है। जबकि मार्केट में आप कोई भी काम करो, कोई भी आप इंजीनियरिंग खत्म करने के बाद भी कोई भी जॉब करने जाओगे तो इतनी बड़ी पहचान नहीं बनती है जितनी बैंकर्स की बनती है। क्योंकि अगर गले में आपके गले में बैंकर्स का कार्ड है कोई बैंक का तो आप अलाउड है। आज के कोरोना टाइम में आप कुछ सर्विसेस ऐसी है जिसको अलाउ कर किया जाता है, पुलिस वाले है, मेडिकल स्टाफ है, तो ऐसे बैंक वाले भी उसी सर्विस में आते थे, कम्स अंडर द एसेंशियल सर्विसेज। तो अगर आप बैंकर है तो रिस्पेक्ट, रेपुटेशन, सेफ्टी तो मिलती है, लेकिन साथ में आपको एक प्रिविलेज सर्विस भी मिली जाती है गवर्नमेंट की ओर से। और ये कोरोना टाइम में लास्ट मार्च 2020 से सब बंद था, ऑलमोस्ट सभी लोगों ने कटौती किया है सैलरी में, ये वो या पूरा जो भी चला गया है, ठीक है। लेकिन बैंक जॉब एक ऐसी थी जो वर्क फ्रॉम होम भी हो सकता था या 33% स्टाफ के साथ बैंक चल रही थी, लेकिन सैलरी अपना सभी स्टाफ को पूरी मिल रही थी। वो कब पूरी मिल रही थी? जस्ट बिकॉज दे आर ऑन अ पेरोल, ठीक है। तो अगर आपको इंजीनियरिंग के अलावा कुछ फील्ड का सोचना है तो बैंकिंग एंड फाइनेंस एक ऐसा सेक्टर है जिसमें आप अपना करियर सेफली सिक्योरली बना सकते हो और अगले 40 साल के लिए आप वहां पे जॉब भी कर सकते हो। बैंक का प्राइवेट बैंक है उसका मतलब ऐसा नहीं कि वो आपको कभी भी निकाल सकती है। अगर पेरोल पे है तो कभी आपको ऐसा निकालने का सोचती नहीं है, हाँ, लेकिन अगर आप कुछ वहां पे मिस्टेक्स करेंगे, कुछ फ्रॉड करेंगे, वहां पे कुछ चीटिंग वाला काम हो जाएगा तो फिर बैंक डेफिनेटली आपको वहां से निकाल सकती है। तो ये था प्राइवेट बैंक जॉब करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, और करनी चाहिए तो आपका क्वालिफिकेशन या आपका क्वालिटी क्या क्या होना चाहिए, ठीक है। सो प्राइवेट बैंक के लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, और प्राइवेट बैंक में हर दिन रिक्रूटमेंट चलती है, उसका रिक्रूटमेंट साइकिल कोई फिक्स नहीं होता है, कभी भी कहीं पे भी रिक्रूटमेंट चलती रहती है। लेकिन वो नॉर्मली रिटेल ब्रांच बैंकिंग का जो ब्रांच में बिठा के काम करना है ऐसे स्टाफ का रिक्रूटमेंट वो सब असेसमेंट पार्टनर के थ्रू ही ज्यादातर करते हैं, ठीक है। तो अगर आपका विश है कि हमें प्राइवेट बैंक में करियर बनाना है तो सूरत में भी बहुत सारे ऐसे है जो अपना यही काम कर रहे हैं, ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट में काम करते हैं, आपको ट्रेन करेंगे बैंक के लिए और फिर वहां से आपको 100% प्लेसमेंट करेंगे। नेक्स्ट हमारा था कि व्हाई देयर इज इंपॉर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन स्किल्स। ठीक है, इंजीनियर्स है तो हमारी टेक्निकल इंग्लिश बहुत खराब होती है, इंग्लिश नॉर्मली खराब होती है, हम ज्यादातर टेक्निकल इंग्लिश बोलते हैं, ग्रामेटिकली हम इतने अच्छे होते नहीं, बट इट डजंट मैटर। कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग हो, और ये जो आप प्राइवेट बैंक में आप कॉर्पोरेट बैंकिंग में जा रहे हो तो कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग क्यों चाहिए? बिकॉज दे वर्क ऑल ओवर द इंडिया, ऐसा वो लोकलाइज बैंक नहीं है, कोऑपरेटिव टाइप की बैंक नहीं है, ठीक है। उसकी खुद की 2000 से लेकर 5000 ब्रांचेस है और हर एक डॉक्यूमेंटेशन उसकी इंग्लिश में बिजनेस लैंग्वेज में होती है। तो कम्युनिकेशन आपकी जितनी अच्छी होगी उसका सिलेक्शन का चांस आपका ज्यादा रहेगा। तो कम्युनिकेशन में क्या करना चाहिए, कैसे इम्प्रूव करें? तो नॉर्मली तो वेबिनार इज नॉट माय सब्जेक्ट, ये जो वेबिनार हो रही है मुझे बहुत पसंद नहीं है क्योंकि मुझे इंटरेक्टिव सेमिनार ज्यादा पसंद होते हैं जिसमें कोई रिस्पांस मुझे मिल पाए, और दिस इज वन वे थ्रोइंग में तो मुझे सिर्फ बोलना ही है, सामने वाले सो गए कि जाग रहे दोनों, ठीक है ना। तो होप्स हो कि ये थोड़ा पेंडेमिक दूर हो जाए तो आई विल कम देयर, मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि मैं एसएन पटेल में आऊँ बच्चों से, क्योंकि मैं पर्सन टू पर्सन करूंगा ना तो मुझे बहुत मजा आता है ना, लोगों को मैं जान पाता हूँ कि कहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है ना। बाकी एम्प्लॉयमेंट का इश्यू डेफिनेटली है लेकिन क्वालिटी कैंडिडेट के लिए कोई इश्यू नहीं है ना। तो अपना एक है ना, इंजीनियरिंग के बाद अगर अच्छा जॉब अपने फील्ड में करना है या बैंकिंग एंड फाइनेंस में करना है, स्किल डेवलपमेंट कर लो, स्पेशल कुछ लाओ अपना, ठीक है। जब तक वो कुछ डिफरेंशिएशन नहीं होगा तो आपको नहीं मिलेगा जॉब, वो सबका हो रहा है, आपका भी वही हाल होगा, है ना। वरना सब बोलते हैं भैया सर हमने तो ग्रेजुएशन कर लिया, बीटेक किया, बीए किया, बीकॉम किया, बीबीए किया, बट वो तो 12.5 लाख करते गुजरात से, आपने क्या अलग किया है, डिग्री तो सबके पास है ना। तो डिग्री इज ओनली द एंट्री पास, है ना। आप एक
क्राउड में एंट्री हो गई है आपकी, आप एलिजिबल हो गए हो, बट एलिजिबिलिटी को काबिलियत में पुरवार करना है कि शहर में गए जॉब करनी है तो और कुछ रिक्वायरमेंट है, और उसमें सबसे बड़ा कम्युनिकेशन स्किल होता है। नॉर्मली हमें जब स्किल डेवलपमेंट का प्रोग्राम होता है तो हाउ टू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, और ज्यादातर इंटरव्यू में सबसे पहला सवाल यही होता है, प्लीज टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ, आप अपने बारे में बताए, प्लीज टेल मी समथिंग अबाउट योर बैकग्राउंड। ऐसा क्यों पूछते हो लोग, कभी ये सवाल किया क्या, उसको कोई शादी रिश्ता करवाना है, ऐसा तो नहीं होता ना। बट जस्ट दे आर आस्क्ड, एवरी इंटरव्यूअर यही पूछता है, तो उससे क्या जानना चाहता है। देखो कभी भी वो इंट्रोडक्शन आपसे मांग रहा है ना, तो वो दो तीन चीज आपकी जान लेता है वहां से, है ना। फर्स्ट आपका प्रेजेंटेबिलिटी कितना है, कितना आपका कम्युनिकेशन पे होल्ड है, है ना। अगर आप इंजीनियर है तो ट्राई टू स्पीक इन इंग्लिश, एटलीस्ट इंट्रोडक्शन लेवल तो शॉर्ट शॉर्ट कर ही ले, है ना, क्योंकि एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इतना फ्लुएंट हो सकता है इंजीनियर, बट हमने इतना कुछ इंग्लिश अंदर डाला है ना दिमाग में कि हम फट सकते हैं, फटना चाहे तो, है ना। लेकिन डर लगा है दुनिया का, क्या बोलेंगे लोग, इंजीनियर हो क्या नहीं रहा है ना, यही डर का प्रॉब्लम है। और हम सिंपल लॉजिक लगाते हैं, इंग्लिश बोलने का कोई तरीका नहीं है। अगर हमें स्विमिंग सीखना है तो कैसे सीखेंगे, किनारे पे बैठ के किताब पढ़ के, स्विमिंग आती है कभी, स्विमिंग सीखनी है तो क्या करना पड़ेगा, पानी में कूदना पड़ेगा। पानी में कूदोगे तो पानी भी पी जाओगे, डूबोगे थोड़ा थोड़ा, हाथ भी हिलाओगे, लेकिन दो तीन बार में आ जाता है ना कॉन्फिडेंस हाउ टू गेट आउटसाइड द वाटर। यही चीज इंग्लिश में होती है, इंग्लिश में कितना भी पढ़ाई कर लो, कितना भी ग्रामर करो, कितना भी वोकैबुलरी बनाओ, नहीं आएगा। इंग्लिश बोलना है, यू हैव टू ओपन योर माउथ। अभी माउथ खुलेगा तो गलतियां भी होगी, मिस्टेक भी होगी, लोग हंसेंगे भी, डोंट वरी अबाउट इट, जस्ट कीप प्रैक्टिसिंग। जितना प्रैक्टिस अच्छा करोगे, और जितना पहले शुरुआत कहाँ से करें, सब इंजीनियर इंग्लिश तो अच्छा जानते ही है ना, क्योंकि वाइवा दिया है, बहुत सारे प्रोफेसर का लेक्चर भी सुना है ना, किताबें इतनी सारी पढ़ी है, रेफरेंस बुक इतनी सारी करी, तो इंग्लिश का नॉलेज तो इनफ है। लेकिन उस डर की वजह से हम बोल नहीं पाते। और एक सिंपली सॉल्यूशन है, इफ यू विश टू स्पीक इन इंग्लिश यू टू स्टार्ट स्पीकिंग। और स्टार्ट स्पीकिंग कैसे करें, शॉर्ट सेंटेंस से करो पहले। आपके आसपास में बहुत सारे फ्रेंड्स होते हैं, कॉलेज के प्रोफेसर होते हैं, कलीग होते हैं, घर पे फैमिली मेंबर होते हैं, तो उसके साथ जब भी बात करें ना, तो शॉर्ट सेंटेंस इंग्लिश में बोलना शुरू करो ना। जब तक वो इम्प्लीमेंटेशन मोड पे नहीं आओगे ना, तो वो इम्प्रूव होगा ही नहीं। मुझे कैसे पता चलेगा कि आपको इंग्लिश में कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, समझ आया। आपका कोई भी ट्रेनर होगा या आपका कोई भी मेंटर होगा, वो कैसे जज करेगा। और लाइफ में है ना, किसी को मेंटर या कोच बना के रखो। ये जो बड़े लोग प्लेयर होते हैं ना, जिसका एक टारगेट होता है ना, विराट कोहली बनो, देन तीन कोच रखता है अपने लिए, है ना, एक बैटिंग कोच रखता है, एक फील्डिंग कोच रखता है, एक फिटनेस कोच रखता है। उसको वो बोलता है ना, नीचा देखना उसको पसंद नहीं है, उसको नंबर वन पे रहना है ऑलवेज, और उसके लिए वो जी जान लगा देता है। लेकिन फिर भी उसकी मिस्टेक्स होती है ना, बार बार वो इसी पे आउट हो रहा था, तो उसका दिमाग घुमा, अभी उसके पास आइडिया नहीं था, वो उसका कौन देख रहा है, कोच देख रहा है कि भैया मुझे टेक्निक बता दो ना। तो आपकी कॉलेज में भी बहुत सारे अच्छे प्रोफेसर होते हैं, हम उसका देखो, उसका आप हेल्प लो अपना डेवलपमेंट में। अगर आपका कोई मेंटोर है, कोई कोच है, कोई प्रोफेसर है, कोई मैम है, उसका हेल्प लो। अगर आपकी प्रॉब्लम कहीं पे हो रही है ना, उससे डिस्कस करो, क्योंकि हमारी परेशानी, हमारे लूपों से, हमारी डिफिकल्टी या हमारी खामियां हम खुद नहीं जज कर पाएंगे कभी भी। तो ये कम्युनिकेशन जो स्किल है, सबसे बड़ा हेडेक है गुजराती स्टूडेंट का, है ना। और ये हमारे टाइम भी था और अभी भी है, इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है। हम पूरा क्या करते हैं, ब्लेम करते हैं, कॉलेज ने कुछ नहीं करवाया, मतलब जो जो प्लेसमेंट डिपार्टमेंट था कोई कंपनियां नहीं लाई, है ना, पापा ने ये नहीं करवाया, उसने ये नहीं किया, ब्ला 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 एवरीथिंग, हम सब बहाना बना देते हैं जब जॉब नहीं लगता है। तो जॉब नहीं लगने रीजन सबसे पहले तो हम होते हैं, अपने लिए हमने क्या किया। वरना हमारे जो 60 का जो क्लास होता है, उसमें एक दो लोग ऐसे हैं जो अच्छी अच्छी जॉब कर लेते, स्टार्टिंग में ही मिल जाती है ना उसको,
90% कैंडिडेट ऐसे हैं जो वेटिंग फॉर 1 ईयर 2 ईयर 3 ईयर फिर चेंज कर लेते हैं। क्या कर रहे हो, मास्टर कर रहा हो, क्या कर रहे हो, बैंक जॉब का प्रिपरेशन कर रहा हो। दिमाग तो केमिकल इंजीनियरिंग में ही जाना था हमारा, है ना, लेकिन एनी हाउ हमारा स्किल इतना नहीं था तो हमें जॉब नहीं मिला। तो हमने क्या किया, मन को मनाने के लिए अपना एक फील्ड चेंज कर दिया। तो ऐसा मत करो, पहले तो है ना जिद बनवा, जिद करो कि सर या जो भी आपका मेंटर है पेरेंट्स से उसके साथ डिस्कस करो कि मेरा जो ग्रेजुएशन हुआ मेरे लिए एक एंट्री पास बन गया है, बट नाउ ऑनवर्ड्स मुझे इसी में करियर बनानी। ये जिद है ना बहुत आगे ले जाती है, क्योंकि करियर के लिए जिद अगर करते हैं ना तो फिर हम उसके लिए जी जान लगा देते हैं। और यही रीजन है आजकल आप जो सब बड़ी कंपनियों में या बड़ी बैंक में बड़ी पोस्ट पे ज्यादातर हिंदी भाषी लोग क्यों हैं, हम गुजराती लोग क्यों नहीं है, एक समझने की बात है ना, ऐसा क्यों नहीं, बिकॉज हम लोग हमारा लेट बॉय एटीट्यूड है। चल होगा तो ठीक है, वरना पापा का धंधा तो है ना, डेटा एंट्री का काम तो है ही। अरे तुम लोग क्या करोगे यार, तुम अपनी करियर के साथ कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो, तो कुछ नहीं होगा आपका। कुछ अच्छा पाने के लिए और कुछ अच्छा करियर बनाने के लिए जीत करनी पड़ती है, और जीत अगर कोई आदमी बनाता है ना तो जीत से एक एटीट्यूड डेवलप हो जाता है ना। तो वो एटीट्यूड अगर आप डेवलप करके रखो, आपका टारगेट है कि मुझे अच्छी बैंक में बड़ी सी पोस्ट के लिए अपना करियर बनाना है, तो आप उसके लिए जो प्रिपरेशन करते हो, बहुत प्रिपरेशन करते हो, जी जान लगाते हो, ट्रेनिंग लेते हो, कोचिंग लेते हो, किसी मेंटर के साथ प्रिपरेशन करते हो, आखिर में भी अगर आपका नहीं होता है ना तो अफसोस करने की टाइम नहीं होता है, क्योंकि आपको कुछ उससे एक नीचे फायदा, नीचे का एक जॉब तो अच्छा मिल ही जाता है, ठीक है ना। और यही रीजन है कि आजकल हिंदी भाषी लोग मार्केट में बड़ी पोस्ट है, क्योंकि उन लोगों ने अपना जो करियर का गोल सेट किया था बड़ी पोस्ट के लिए किया था, IAS IPS Class 1 Class 2 अधिकारी के लिए, और उसके लिए उसने 10वीं से लेकर प्रिपरेशन स्टार्ट किया था। भले ही ग्रेजुएशन के बाद उसका IAS IPS नहीं हुआ, लेकिन कोई बड़ी प्राइवेट कंपनी या प्राइवेट बैंक में या कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में उसको वो पोस्ट तो मिल गई कि वो अभी शांति की लाइफ गुजार सकता है, अपनी करियर के लिए उसको पछतावा नहीं है। तो क्या हम अभी इंजीनियरिंग पूरा करने के बाद कुछ ऐसा ना सोचे, जिसमें भी करियर बनाओ, बैंक एक ही नहीं है, बहुत सारा, दुनिया बहुत बड़ी है, हर जगह पे अपॉर्चुनिटी है। केमिकल इंजीनियरिंग हैज नो इश्यू एट ऑल, है ना, गुजरात में तो वो अच्छा ही है, लेकिन फिर भी आप बैंकिंग सेक्टर में आना चाहते हो तो मोस्ट वेलकम, बहुत अच्छा करियर है, व्हाइट कॉलर जॉब है और लॉन्ग लास्टिंग जॉब है। लेकिन जिस फील्ड में अगर अपना जी बन रहा है ना तो उसका प्रिपरेशन अभी से करो, व्हाट आर द बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ दैट इंडस्ट्री। अगर वो रिक्वायरमेंट आप फुलफिल नहीं कर पा रहे हो तो आपको अच्छी जॉब मिल नहीं सकती, और ये सबसे बड़ा हेडेक हो रहा है आज के दिन, और ग्रेजुएट लोगों के साथ भी ज्यादा हो रहा है, क्योंकि उसके पास फिर कोई एक रास्ता नहीं रहता है, ग्रेजुएशन के बाद क्या करेंगे, है ना। और हमारा यही प्रॉब्लम है गुजराती लोगों का कि हम 10वीं 12वीं क्या, ग्रेजुएशन तक तो हम कुछ सोचते ही नहीं, है ना, जब फाइनल ईयर खत्म हो जाता है फिर क्या करते हो, फ्रेंड ने चलो वो किया, चलो वो कर लेते हैं, पहले वो नहीं हुआ तो मेरे फ्रेंड ने गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन करा, चलो वहीं पे जाते हैं, तीसरा मेरा कोई प्राइवेट बैंक के लिए करा, चलो वहीं पे जाते हैं। वी डोंट हैव आवर ओन माइंड, है ना, हम दूसरे को देख के करते, तो फिर होगा क्या, दूसरे का जो भी हाल हो रहा है, हमारा मन नहीं था लेकिन उसको देख के हम गए, तो हमारा हाल तो वहीं से लटकना ही होगा, हम सक्सेस नहीं हो सकते। अपना एक अलग रास्ता बनाओ, लोग टांग तो खींचेंगे आपकी, है ना, आप बाहर जाना करोगे ना अपने क्राउड से, केमिकल इंजीनियरिंग ग्रुप से बाहर निकलना करोगे तो बोलेंगे लोग इंजीनियरिंग करके बैंक जॉब कर रहा है ना। तो ऐसा सोच, दुनिया पर मत सोचो, आप अपना दिमाग बनाओ कि मुझे अपना टेक्निकल केमिकल लाइन में आगे बढ़ना है या फिर कोई और फील्ड में आगे बढ़ना है, लेकिन जिस फील्ड में बनना है वो पहले से प्रिपेयर होना शुरू कर लो। अभी शायद आपकी एग्जाम को 2-3 महीने और भी रहे होंगे बाकी, तो वाइवा सबमिशन सब होता है, लेकिन साथ में जिस फील्ड में जाना है उसमें कैसे एंट्री होती है उसके लिए प्रिपरेशन करना शुरू कर दो। जब तक वो प्रिपरेशन नहीं होगा कोई आपको जॉब नहीं देगा, ठीक है। तो अपना माइंडसेट पहले बनाओ, ठीक है, कम्युनिकेशन जितना हो सके स्ट्रॉन्ग कर पाओ, क्योंकि आज के दिन में सबसे पहले सवाल यही आता है, ठीक है। और इंटरव्यू स्किल में अपना रिज्यूम प्रोफेशनल लोगों के साथ बैठ के उसका थोड़ा डिजाइन करना है, क्योंकि रिज्यूम में बहुत सारी मिस्टेक्स होती है एंट्री लेवल पे,
लिखते ना तो उसको क्लियर करके, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे ऐसे रिज्यूम देखे हैं कि जिसमें नहीं लिखना चाहिए था लिख लिया लोग। ठीक है, सो कम्युनिकेशन में बहुत वेटेज करता हूँ क्योंकि सबसे बड़ा इश्यू वही है। और आगे जाओ तो पर्सनालिटी, क्या पर्सनालिटी क्या होती है? अभी तक तो मुझे कभी ये जवाब नहीं मिला कि पर्सनालिटी क्या होती, बट वो बहुत कुछ होता है ना। जिस फील्ड में आप जाना चाहते हो उस फील्ड का बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, अगर उस टाइप का, देखो पर्सनालिटी है ना वो बॉडी गिफ्टेड नहीं होती है, वो इनसाइड इनर जो स्किल होती है ना वही पर्सनालिटी। हाइट वेट लुक वो सब गॉड की और मम्मी पापा की गिफ्ट है, ये समझ लेना, उसमें हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। लेकिन आप जो हो उसमें से अगर आपका बेस्ट वर्जन बाहर आता है ना तो दैट इज योर पर्सनालिटी ना। तो वही बेस्ट वर्जन हमें लाने के लिए अपने अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करना पड़ता है। और आजकल की इंडस्ट्री, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री है, कॉर्पोरेट कंपनी में जाना चाहते हो तो पर्सनालिटी डेवलपमेंट क्यों चाहिए? बिकॉज दे आर अ ब्रांड, दे ऑपरेटिंग इन अ ह्यूज वे, ठीक है ना। तो वहां पे कॉम्पिटिशन भी बहुत सारा होगा, वर्क प्रेशर भी बहुत होगा, ऊपर से वर्क लोड भी इतना सारा आएगा। तो उस टाइम आपका अगर पर्सनालिटी स्ट्रांग नहीं है ना तो आप मेंटली थक जाओ। काम करने से आदमी नहीं थकता है, बिकॉज यू आर अ यंग, यंग तो काम, यंगस्टर काम करने से नहीं थकते, ऊपर का प्रेशर से थक जाते। तो मेंटली इतना स्ट्रांग हो जाओ ना कि ऊपर से कितना भी प्रेशर आए आपके फेस पे वो दिखना नहीं चाहिए कभी, और तभी आप पर्सनालिटी अच्छी कर सकते हो। बैंकिंग सेक्टर में ये क्यों जरूरी है? बिकॉज बैंकिंग सेक्टर इज अ व्हाइट कॉलर जॉब, ठीक है। वहां पे कस्टमर कौन से एरिया से आएगा, कैसे मूड से आएगा, कैसे ऑफिस में आएगा वो आपको नहीं पता है। शायद उसका दिमाग खराब है, उसका कंडीशन खराब है। तो आप अगर फ्रंट में बैठे हो बैंकिंग सेक्टर में तो आप भी उसके जैसे ही बनने जाओगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी ना। बैंकिंग व्हाइट कॉलर जॉब है तो कस्टमर कोई भी दिमाग से आया हो, कोई भी मूड से आया हो, एज अ बैंकर आपका ड्यूटी है कि उसको कन्विंस करो, उसको उसको उसकी सर्विसेज देके उसको एक सेटिस्फेक्टरी मोड पे लाओ। गुस्सा हो सकता है लेकिन उस रीजन तक जाने का ट्राई करो, उसको सेटिस्फेक्टरी जब तक सर्विसेज नहीं दोगे तब तक वो चिल्लाएगा, ठीक है। सो कस्टमर का प्रॉब्लम है, अभी आप बैंक में बैठे हो आपको उसका पता ही नहीं है तो जानने का ट्राई करो कि ऐसा हुआ क्यों, उसको शांति से बिठा के उसकी बातें सुनना करो। तो लिसनिंग पावर स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए बैंकर की। जब तक पर्सनालिटी इंप्रूव नहीं होगी ना तो आप उसके जैसे ही रहोगे बैंक में। ये बहुत कुछ देखा जाता है। आप कभी प्राइवेट सेक्टर बैंक में जाओ आपको कभी कोई ऐसा स्टाफ नहीं दिखेगा जो मतलब दिमाग का हटा हुआ है या उसका कैपेबिलिटी नहीं है, उसकी वर्क स्किल नहीं है, उसका एबिलिटी नहीं है। सो कस्टमर एक्विजिशन, कस्टमर सेटिस्फेक्शन एंड कस्टमर सर्विसेज इज द कोर फंक्शन ऑफ दिस बैंकिंग इंडस्ट्री। अगर आपको बैंकिंग इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना है तो पर्सनालिटी में ये सब, कस्टमर आपका एक एटीट्यूड होना चाहिए कि मुझे सर्विसेज देने में बहुत आनंद आ रहा है, फिर वो सर्विस आप अच्छे आदमी को दे रहे हो या गुस्से वाले आदमी को दे रहे हो, डिपेंड आप पे होता है कि आप उसको कैसे हैंडल कर रहे हो। सो पर्सनालिटी में तो बहुत, खुद का एक पर्सनालिटी क्या है उसके लिए पर्सनालिटी मैनेजमेंट का पूरा सेशन चले तो उसमें बहुत सारे एनालिसिस होते हैं, जिसमें वन ऑफ दियर शायद मैनेजमेंट में चला भी वो स्पॉट एनालिसिस होता है ना। स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी थ्रेट, अगर आप खुद का करो तो आपको पता चल जाएगा कि मेरी स्ट्रेंथ कहाँ है, मेरी वीकनेस कहाँ है, मुझे कौन कौन सी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, मेरे लिए क्या थ्रेट हो सकता है। तो जब आप करियर स्टार्ट कर रहे हो ना तो उस पर थोड़ा किसी से करवाओ या खुद करो, शायद कॉलेज उसके लिए कुछ कर रही हो, बहुत अच्छी बात है क्योंकि मैनेजमेंट के सेशन नॉर्मली चलते रहते हैं ऐसे। तो मेरा तो एक सजेशन है कि पहले अपना स्वॉट एनालिसिस कर लो, है ना। और स्वॉट एनालिसिस है ना वो रियलिस्टिक होना चाहिए, बाजू वाला लिख रहा है इसके लिए मैं लिखूं ऐसा एनालिसिस मत करना, क्योंकि ये प्रॉब्लम फिर आपको ही रहेगी। सो पर्सनालिटी डेवलपमेंट तो इट्स अ वाइड फील्ड, है ना, उसको आप जज नहीं करते, लेकिन अच्छा आदमी बनना ही हमारा प्रायोरिटी होना चाहिए। और अच्छा आदमी कोई भी इंडस्ट्री में वो बोला जाता है जिसका कम्युनिकेशन ठीक ठाक हो और इंडस्ट्री के लेवल का हो, उस इंडस्ट्री का नॉलेज अच्छा हो और उसका एटीट्यूड अच्छा हो कि मैं इसी इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ तो मेरा दिस इज माय रूल्स, दिस इज माय रेगुलेशन, दिस इज माय ड्यूटी, दिस इज माय सर्विसेज, एंड आई हैव टू सेटिस्फाई ऑल द कस्टमर दो जो कम्स इन द बैंक। तो ये है बैंकिंग इंडस्ट्री का रिक्वायरमेंट। अभी इंजीनियर को बैंक में क्यों जाना चाहिए?
सवाल आता है यही कि बीकॉम वाले जाए तो अच्छा है, तो इंजीनियर वाला जाके, इंजीनियर जाके क्या करेंगे बैंक में? तो यहाँ पे एक एक मेरा कहना ये है कि देखो बीकॉम वाला अच्छा है बैंक के लिए, कहा जाता है कि उसको बेसिक कॉमर्स के बारे में पता होगा, लेकिन बैंक आज के टाइम में, बैंक जो कॉर्पोरेट बैंक है उसमें ऐसा कोई वर्क नहीं हो रहा है कि जो एक बीकॉम स्टूडेंट का मोनोपोली हो सकता है। वहां पे नहीं कोई प्रॉफिट एंड लॉस का अकाउंट का काम करना है, नहीं वहां पे बुक बैलेंसिंग का काम करना है, वहां पे बैलेंस शीट का काम नहीं करना है, वहां पे लेजर पे भी वो मेंटेन नहीं करना है, ये बैंकर का काम नहीं है। तो फिर बीकॉम वाला हो या इंजीनियर हो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। उल्टा इंजीनियर जो टेक्निकल वाला बंदा है या टेक्निकल फील्ड से जो कोई कैंडिडेट आ रहा है तो उसका एक एनालिटिकल पावर बहुत स्ट्रांग होता है, और ऐसे इंजीनियर ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि इंजीनियर बैंकिंग में क्यों अच्छा करियर बनाते हैं, क्योंकि वो एनालिटिकल बहुत स्ट्रांग होता है एनालिटिकली, है ना। तो कोई भी प्रॉब्लम को इतना मतलब दिमाग से सुलझाते हैं और उसमें इतना अच्छा रिजल्ट जनरेट कर लेते हैं कि शायद वो कॉमर्स फील्ड वाला नहीं कर सकता है, क्योंकि कॉमर्स फील्ड का हर एक चीज में कैलकुलेशन आ जाता है, है? और इंजीनियर यहाँ पे थोड़ी अपनी टेक्निकल माइंड लगाता है, उसको इस प्रॉब्लम का देखने का जो नजरिया हो इंजीनियर का थोड़ा डिफरेंट होता है। और इसी रीजन है कि प्राइवेट बैंक में इंजीनियर जो मैंने, मुझे याद है 2004 में हमारे साथ नहीं था लेकिन हमारे पीछे था एक इंजीनियर, हम लोग टेक्निकल इंजीनियर एज इंजीनियर जॉब कर रहे थे, उस टाइम उसने ICICI बैंक ज्वाइन किया था 2004 की बात कर, हमें लगा था ये पागल हो गया है इंजीनियरिंग करके बैंक में क्यों गए। स्टार्टिंग से भी उसका पता भी 15,000 था उस टाइम, और आज वो रीजनल हेड है, 7.5 लाख का मंथली सैलरी है एज ए इंजीनियर, और इसके नीचे MBA वाले काम कर रहे हैं। तो 21 साल में 7.5 लाख का उसका पैकेज है मंथली का, फ्लैट दिया है, गाड़ी दिया है कंपनी में, बैंक ने उसको। तो आप बिलीव नहीं कर सकते कि इंजीनियर कितने आगे जा सकते हैं। हाँ, लेकिन रिक्वायरमेंट यही है, जिस फील्ड का आपको करियर बनाना है ना तो उस फील्ड में याद रखो, कोई भी फील्ड में करियर बनाना है ना तो पहले उसका ब्रांड बचाओ, है ना। यही मैनेजमेंट में सिखाया जाता है कि जिस फील्ड में, बैंकिंग में जाना है, केमिकल इंजीनियरिंग में जाना है, उस फील्ड का मुझे पहले ब्रांड बनना पड़ेगा। अगर ब्रांड बन के उस फील्ड में गए ना तो आपकी बैंड नहीं बजेगी, वरना तो बढ़ नहीं रहेगी हर साल। हम आधे अधूरे इंजीनियर होके फिर जाते हैं जॉब में तो क्या होता है, फॉर्मूलाज पता नहीं है, रिएक्शन एक्टिवेशन जो भी केमिकल फील्ड में होता है, हमने इतना कोर प्रिपरेशन नहीं किया, उस इंडस्ट्री में तो चले गए लेकिन फिर वहां पे प्रॉब्लम हो जाएगी, हर दिन बैंड बजती रहेगी। लेकिन उसी में अगर आपने कोर केमिकल इंजीनियरिंग किया है, आप टेक्निकली वेरी स्ट्रांग है ना, तो आपकी वैल्यूएशन वहां पे होती ही है, अप्रिशिएशन मिलता ही है। और प्राइवेट इंडस्ट्री का सबसे बड़ा पॉइंट होता है, जो काम करता है, जो टेक्निकली साउंड है, उसकी वैल्यू वो पहले से ही होना शुरू हो जाती है, उसमें सीनियोरिटी नहीं देखी जाती है ना, कि आप बाद में आए हो तो आपका प्रमोशन बाद में होगा, ऐसा नहीं होता। और ये सबसे बड़ा पॉइंट है, प्राइवेट इंडस्ट्री में अगर आप दिल दे के काम कर रहे हो, वह ईयर ही आपके पास होता है जिसमें आप अपने आप को प्रूव करना पड़ता है, तो वो प्रूव अगर आप कर लेते हो तो सेकेंड ईयर से सैलरी आपका, पोजीशन आपका होता है, और यही इंजीनियर से एक्सपेक्टेशन होती है। नॉर्मली केमिकल इंजीनियरिंग का गुजरात में तो स्कोप बहुत अच्छा है, जिसके लिए मैं ज्यादा आप लोगों को कुछ बोल नहीं रहा हूँ, ठीक है ना। आपका फील्ड में अगर करियर बना सकते हो तो बहुत अच्छा है, पर फिर भी अगर आपको प्राइवेट सेक्टर बैंक या बैंकिंग इंडस्ट्री आपको अच्छी लग रही है, मोस्ट वेलकम इन दिस फील्ड, ठीक है। ओके सर, एनीथिंग रिलेटेड टू क्वेश्चंस किसी को पूछने हैं तो? स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी डाउट्स देन यू कैन आस्क क्वेश्चन टू सर। Yes, Bhavi. Yes, Bhavin, unmute yourself. Yes, Samir. Very good afternoon, sir. What are the, so my question is, what are the steps should I follow if I want to get into banking sector? Samir, na? Yes, sir. Yes, Samir.
Samir, so are you targeting the government bank job or private sector bank job? Sir, my target is private sector. So, government is becoming private. Okay, no worry. As I told you that if you wish to make your career in private sector bank, then start, try to improve your communication skill, government knowledge and attitude, and that is personality. Okay. In Surat, I know many of the academy are there, they are dealing with this type of training and placement. Okay, they preparing you, coldly prepare for the banking sector, that is privately, and they train for the communications skill as well, for the banking attitude as well, and for bank domain knowledge as well. And then they assist for the placement also. Because in this case, private bank, you need some assessment or some placement company. Because only the placement comes through that channel only. Bank will never contact directly for this retail branch banking job. Hello. Okay, sir. Thank you. Okay, आप मैंने mention किया था best bank job मेरा जो उसमें थे आप उसी को भी contact कर सकते हो आपको guidance वहीं से भी मिल जाएगा. ठीक है. Any question, students? So, thank you so much, sir, for a such a great session. Thank you so much, Dudar sir, for such wonderful session to make aware our students regarding training and requirement in present scenario. I take privilege to convey word of thanks to speaker Dudar sir for sparing your valuable time from our busy schedule. I would like to thanks our Vidyapati Trust and Principal Sir Dr. Piyush Jain Sir, Department Head Dr. Miral Madam, TNP Officer Dr. Damayanti Madam for organizing this event. I would like to thanks our TNP team and all faculty members for their help and support for successful execution of program. Thanks to dear students and other audience for joining this session. So thank you. Here session is closed. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you very much, sir.